अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, क्या हाल है? तबीयत से ठीक है? आज ट्रैक्टर आ रहा है 480 पावर प्लस, बेहतरीन ट्रैक्टर और ताकतवर। ऊंचे ऊंचे चढ़ाई भी है, चढ़ने वाला है, देखते हैं चढ़ता है या नहीं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। बेहतरीन ट्रैक्टर और ताकतवर ट्रैक्टर 480 पावर प्लस, माशाल्लाह। उठने वाला है, उठा भी आता है। क्या चीज़ है 480।